सो है व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सही लोग। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस यार ये वीडियो मैं अभी क्यों शूट कर रहा हूँ क्योंकि भाई आज एक ऐसी चीज़ हो गई है कि भाई आप समझ नहीं पाओगे। सीजन चेंज हुआ है, आपको तो पता होगा। सीजन चेंज हुआ है, मेरे को प्लेटिनम 2 से गोल्ड 1 पे बिठा दिया है। तो आप देख ही सकते हो। और भाई स्टार्ट ही नहीं हो रहा है, मैक्सिमम लोगों को स्टार्ट हो रहा है गेम, और किसी का हो रहा है किसी का नहीं हो रहा है। मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि क्लैश स्क्वाड लगा देते हैं पहले। मैं आपको अभी दिखा देता हूँ किसी का हो रहा है किसी का नहीं हो रहा है। मैक्सिमम गाइस नहीं हो रहा है किसी का स्टार्ट, क्योंकि भाई अभी क्योंकि वो आने वाला है ना इवेंट, इस चक्कर में तो मैंने स्टार्ट कर दिया हो। आप देख सकते हो मेरे को है ना गाइस गेम से बाहर फेंक देगा। अब ये क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, मैं आपको अभी बताऊंगा। तो आप पहले देख लो। मैंने गेम को स्टार्ट कर दिया है। 99 बता रहा है ये। मैं आपको गोला दिखा देता हूँ, ये 99 बता रहा है। और आप ये पहले 99 देख लो और देखना गाइज। मेरे को है ना भाई, मैं बता रहा हूँ ना, मैं दिन भर से मेरे को गेम खेलने नहीं मिला। ये देखिए गाइज, मेरे को है ना गेम से बाहर फेंक दिया है। तो गाइज अब क्या कह रहे यार, इसमें गरीना वालों की दिक्कत है क्योंकि सीजन चेंज हुआ है भाई। तो मैं प्लेटिनम 2 से गोल्ड 1 पे आ गया, और ना है ना वीडियो बोल रहा हूँ ना, गेम चालू हो रहा है। किसी का हो रहा है किसी का नहीं हो रहा है। मतलब क्यों कर रहे गरीना वाले ऐसा। तो अब यार किस लिए कर रहे, क्यों कर रहे यार, अब अपन को भी नहीं पता। तो यार आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो यार, क्योंकि बहुत मेहनत हो जाती है वीडियो बनाने में और एडिटिंग करने में। तो आप लाइक कर दो। ये मतलब कोई से इवेंट आएंगे तो गाइज़ आपको पता चल जाएगा। तो आप देख ही सकते हो गाइस यार अब क्या हो रहा है, किस लिए हो रहा है, किसी को नहीं पता गाइस, किसी को भी नहीं। मतलब मैक्सिमम लोगों का हो रहा है और किसी का नहीं हो रहा है। तो यार अब इसमें अब हमारी भी गलती नहीं है, अब ना गरीना वालों की। गरीना वाले ने भाई क्यों करे ऐसा। तो गाइज यार ये वीडियो इतनी सी थी। अगर आपको वीडियो पसंद है फटाफट से जाके वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। मिलते चल नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच वॉचिंग, बाय एंड के बाय।